तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सुबह का अभी 9:45 बज रहा है। तो अभी हम खड़े हैं यहाँ पे मधुघाट में। देख लीजिए बबलू का ढाबा, ये वेस्ट बंगाल में पड़ता है। तो मैं भी यहाँ पे हूँ, पार्किंग में साइड में लगा के कहीं खाना पीना खा रहे हैं, पड़े हैं। तो बात चल रहा है लोडिंग के लिए। तो देखो कहाँ का लोडिंग बन रहा है, अभी तो कंफर्म हुआ नहीं है कहाँ जाना है कहाँ नहीं। एक प्रोग्राम बन रहा है, देखिए अभी बात हुआ नहीं है। तो बात होता है तो फिर चलेंगे लोडिंग के लिए। यही है बबलू का ढाबा, मधुघाट। ये मालदा का पास में है, सुजापुर में। देख लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, अपने अपने कामों में व्यस्त रहें। तब तक के लिए बाय।